आ गया है एआई वाला फ्रिज जो आपको पहले ही बता देगा कि फ्रिज में कौन सा सामान खराब होने वाला है। ये है बीस्पोक एआई रेफ्रिजरेटर बाय सैमसंग और इसके अंदर लगे हुए कैमरा से आपको बाहर ही पता चल जाएगा फ्रिज में क्या क्या पड़ा है। और इस पे मिलता है आपको एक ह्यूज टच डिस्प्ले पैनल भी, और फ्रिज में रखी चीजों से आप क्या क्या बढ़िया रेसिपीज बना सकते हैं ये भी डिस्प्ले पे पता चल जाएगा। मार्केट में सब्जियां खरीदने गए हो, फोन करके पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि क्या पड़ा और क्या खत्म हो गया, क्योंकि इसका ऐप जो है आपको सारी चीजों के अपडेट दे देगा। ये फ्रिज कॉस्ट करेगा आपको 2,54,990 का। क्या आप खरीदना पसंद करोगे? कमेंट करके बताना।